दोस्तों कितने लोगों को आपने खर्राटे यूं लेते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर खर्राटे क्यों आते हैं? चलो जानते हैं। देखो दोस्तों, बेसिकली जब हम सोते हैं तो हमारी गले की मसल्स रिलैक्स हो जाती है, जिससे कि हम रात को नींद में सांस ले पाते हैं। लेकिन कितने मामलों में ये मसल्स बहुत हार्ड हो जाती है, जिसकी वजह से हमें ऑक्सीजन मिलना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है, और इस ऑक्सीजन न मिलने की वजह से हमारी गले की मसल्स वाइब्रेट होने लगती है। और जब ये हमारी मसल्स वाइब्रेट होती है तो एक साउंड निकालती है, जो अक्सर हमें खर्राटे के रूप में सुनाई देते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें।